नमस्ते। आज हम एक यू लेटर का यू एक साउंड सीखने जा रहे हैं। यू लेटर एक वावेल है। इंग्लिश अल्फाबेट में यू लेटर एक वावेल है। ये अल्फाबेट के सेट के अंदर 21st सीरियल में आता है, जिसका नाम यू है। याद रखना, लेटर यू है, ये एक वावेल है, पर जहां पे यू का साउंड यू आए वो कंसोनेंटल साउंड होता है। जैसे मैं लिखता हूं यूनिवर्सिटी, यहां पे यू का साउंड यू हुआ, या से स्टार्ट हो। तो एक बात याद रखना, U is a vowel, but the initial sound of U is consonantal। जैसे मैं यहां पढ़ा यूनिवर्सिटी नहीं पढ़ रहा हूं, यूनिवर्सिटी नहीं पढ़ रहा, अ वावेल साउंड, उ वावेल साउंड, ए वावेल साउंड, पर यहां पे यूनिवर्सिटी होता है यू या। जब मैं यूनिवर्सिटी बोलता हूं तो बाएं साइड का लिप टिप को टच करता है, तो साउंड दो तरह की। अगर वावेल साउंड हो तो माउथ का एक ऑर्गन किसी का दूसरे ऑर्गन का हेल्प नहीं लेता। अगर लेता है तो वो कंसोनेंटल साउंड हुआ। लेटर अलग चीज है, साउंड अलग चीज है। याद रखना, लेटर लिखा जाता है, पढ़ा नहीं जाता, साउंड बोला जाता है। जैसे यूनिवर्सिटी का साउंड में यू का साउंड को मार्क करिए, और अम्ब्रेला का यू के साउंड को मार्क करिए। ये भी लेटर यू है, ये भी यू है। दोनों लेटर एक हैं, पर दोनों के साउंड अलग हैं। यहाँ पे यू को हम यू पढ़ते हैं, यहाँ पे यू को हम यू नहीं पढ़ते, अप पढ़ते हैं, अम्ब्रेला। तो जहां पे यू का साउंड यू आए, वो इनिशियल साउंड शुरू में, आरंभ में, प्रारंभ में कंसोनेंटल साउंड है। क्यों? आरंभ में हम छू के उसको साउंड करते हैं माउथ के ऑर्गन को, तो इसीलिए वहां पे इंडेफिनिट आर्टिकल ए ही बिठाना। आपको फिर से याद दिलाओ, इंडेफिनिट आर्टिकल्स दो हैं, ए और एन। वर्ड के पहले लेटर का साउंड, अगर ये लेटर वावेल है पर साउंड कंसोनेंटल है, ये लेटर वावेल है यू पर साउंड वावेल है। क्लियर हो? अगर कंसोनेंटल साउंड आए तो ए बिठाना, वावेल साउंड आए तो एन बिठाना, लेटर को नहीं देखना। तो जहां पे इंडेफिनिट आर्टिकल आप यूज करते हैं, लेटर को, वावेल को तो एन बिठाना ऐसा चीज नहीं है। चाहे वावेल लेटर हो चाहे कंसोनेंट हो, आरंभ के साउंड को देखना। अगर साउंड में माउथ का एक ऑर्गन दूसरे को शुरू में हेल्प लिया, कंसोनेंटल साउंड हो, ए बिठाना। अगर हेल्प नहीं लिया, खुद साउंड किया, वावेल साउंड, एन बिठाना। इतने काम, ठीक है। अभी हम पढ़ने जा रहे हैं, लेटर का नाम है यू और साउंड उसके अनेक है। जैसे यहाँ पे यू है, आ है, इस तरह। आज हम लिए हैं एक साउंड जिसका नाम है आ। ये सिंबल में यहाँ लिखा हो स्लैश के अंदर। इंग्लिश में 44 साउंड हैं। जैसे हम यहाँ यू को यू पढ़ते हैं, यहाँ आ पढ़ते हैं, इसी तरह 44 हैं। वावेल साउंड 20 है, जो बोलते समय माउथ का एक ऑर्गन दूसरे को नहीं छुएगा। कंसोनेंटल 24 है, जिसमें छुएगा, माउथ का ऑर्गन मदद लेगा। आज हम एक यू का यू साउंड नहीं, अ साउंड के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये साउंड का नाम है अ। ये एक वावेल साउंड है। क्यों? अ साउंड करते समय माउथ का एक ऑर्गन दूसरे की मदद नहीं लिया। तो अभी हम पढ़ने जा रहे हैं। सब में यू है, आप मार्क करिए सब यू को। बाट, काट, नाट, हाट, शार्ट, जो भी लिखा है आप सबको ध्यान दीजिए, और सब में यू के साउंड को मार्क करना है, दूसरे साउंड को नहीं। ठीक है।
ये BUT, ब्यूट हम नहीं पढ़ते हैं, क्या पढ़ते हैं? या सिंबल लिखा है स्लैंड्स के अंदर, इसको स्लैंड्स कहते हैं, दोनों साइड में से होगा स्लैश के जैसे लाइन, उसके अंदर जो लिखे जाते हैं वो साउंड के सिंबल हैं। आप डिक्शनरी में देखते हो ये 44 सिंबल अगर आपको ध्यान में आ जाए तो आपका कभी वर्ड रीडिंग गलत नहीं होगा। ठीक है, तो अभी हम पढ़ते हैं। लिखा है BUT, पर पढ़ते क्या है? BUT नहीं पढ़ते, पढ़ते हैं बाट। BUT लेटर लिखा और साउंड हो रहा है बाट। क्लियर हो गया? इस तरह CUT काट, काट, HUT साउंड क्या होगा? हाट, NUT नाट, SHUT शार्ट, DUST डस्ट, MUST मास्ट। ये मोस्ट नहीं है, मास्ट है, मास्ट। JUMP जंप, THUMP ये B साइलेंट है, इसको थंब नहीं पढ़ना, थंब थंब नहीं है, ये थंब, थम्स अप बोलता है शॉर्ट ब्रेक के ऐड में, थम्स अप, थम्स अप नहीं बोलता, अप थंब। LUCK लॉक, लॉक नहीं, लॉक बोले तो ताला हो जाए, लॉक। ठीक है। CUP कॉक नहीं, काप, का, MUG माग, GUM गम, BUN पान, बॉल नहीं। FUN ये फोन नहीं, फान, फन, RUN रॉन नहीं है, रान। BUG बॉग नहीं है, बाग, SUN सॉन नहीं, सॉन माने बेटा, सन। DUCK ये डॉक नहीं, डक, D का साउंड है, डा हो गया, U का साउंड CK का क, का डा। CRUMB यहाँ पे B साइलेंट है, जैसे थंब लिखते हैं, थंब पढ़ते हैं, इस तरह CRUMB में B साइलेंट, क्राम। फिर से मैं पढ़ देता हूँ। BUT बॉट नहीं, बाट। CUT कॉट नहीं, काट। HUT हॉट नहीं, हाथ। NUT नॉट नहीं, नाट। SHUT शॉर्ट नहीं, शार्ट। DUST डॉस्ट नहीं, डास्ट। MUST मॉस्ट नहीं, मास्ट। JUMP जॉक नहीं, जाम। THUMB भी साइलेंट है, थॉम्ब नहीं, थॉम्ब नहीं, थम। LUCK लॉक नहीं, लॉक। CUP कॉक नहीं, काप। MUG मॉग नहीं, माग। GUN गॉम नहीं, गाम। BUN बॉन नहीं, पान। FUN फोन नहीं, फान। RUN रॉन नहीं, राम। BUG बॉक नहीं, बाग। SUN सॉन्ग नहीं, सान। DUCK डॉक नहीं, डक। CRUMB क्रॉम नहीं, क्राम। तो आज हम सीखे यू लेटर 21 नंबर इंग्लिश अल्फाबेट में है, जिसका साउंड अनेक है, पर आज हम एक साउंड लिए और। ठीक है, तो ठीक से पढ़ना। फिर से मैं पढ़ देता हूँ। बाट, काट, हाथ, नाट, शार्ट, डास्क, मास्क, जाम, थाम, ला, का, माग, गाम, बान, फान, रान, बाग, सान, डाक, क्राम। थैंक यू। नमस्ते।